असलकम वेलकम टू माई चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज हम नहायतीसान स्पेशल गर्मियों के लिए आलू की वा, वाइट तिहारी बनाएंगे, या इसको वाइट आलू का पुलाव भी बोल सकते हैं आप तो बहुत सिंपल रेसिपी है बहुत इजी और बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है ये और तो इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए थी उसकी हमने तैयारी कर ली है कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए ज़्यादा स्पाइसेस ऐड नहीं होंगे इसमें बहुत सिंपल रेसिपी है तो आपके किचन में मौजूद हो गई ये सारी चीज़ें तो चलिए आइए शुरू करते हैं मैंने जो है देश की चूल्हे पर रखी इसमें जो घी शामिल किया मैंने हाफ कप तकरीबन तो को तो जब गरम हो जाएगा घी जाएगा। तो इसके बाद मैंने इसमें कुछ खड़े मसाले शामिल किए हैं आप देख सकते हैं कैप्शन में मिल जाएंगे आपको तो इसके बाद प्याज शामिल किया है मैंने तो इसको हल्का सा मैं फ्राई करूँगी गोल्डन कलर नहीं देना हमने इस पर क्योंकि हमें वाइट प्लाव चाहिए अगर ज़्यादा ब्राउन करेंगे तो इसका कलर डार्क हो जाएगा तो इस ये देखें बस इसका ही सॉफ्ट करने हैं पिंकिश जब ये पिंक हो जाएंगे तो हम इसमें जो है वो आलू शामिल कर देंगे आलू शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ देर आलू को जो है वो कुक करेंगे उसके बाद जो मैंने हरी मिर्चें उनको हाफ कट कर लिया था सेंटर से वो शामिल कर दिए इसको भी अच्छे से इसकी बुनाई करेंगे पानी शामिल नहीं करना ये नीचे नहीं लगेगा अभी क्योंकि मैंने इसमें अदरक वगैरह शामिल नहीं किया है नमक शामिल करूँगी ताकि ये जो जल्दी से कुक हो जाए सॉफ्ट हो जाए इसको इसकी अच्छे से बुनाई करनी है हमने तकरीबन जो है वो आलू जो है वो हाफ़ डन हो जाएंगे इसी दौरान तो इसके बाद जब ये भून जाएंगे अच्छे से ये देख सकते हैं आप अच्छे से इसकी बुनाई किए है मैंने बिना पानी शामिल किए आलू जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं इसमें मसाले के साथ इसके बाद में इसमें कोई इसमें दूसरे लाल मिर्च वग़ैरह मैंने शामिल नहीं की सिर्फ हरी मिर्चें जो है वो इनफ है ये तीखी हैं तो अगर आपके पास कम स्पाइसीज़ वाली हैं तो आप दादर मिर्च जो है हाफ़ चम्मच शामिल कर दीजिएगा उससे जो इसके कलर में कोई फ़र्क नहीं आएगा इसके बाद इसके बाद मैंने इसमें टमाटर शामिल किए हैं और उनकी भी कुछ देर बुनाई करूँगी अच्छे से तो टमाटरों के पानी जो है वो निकल आएगा तो इसलिए ये नीचे लगने के कोई डर नहीं है हमें तो इसके बाद मैंने पानी शामिल कर दिया इसमें अकॉर्डिंग तो टू जितने आपने राइस लिए हैं उस हिसाब से तो ये देखें मेरे तकरीबन दो कप जो है वो राइस है तो इसलिए मैंने चार कप पानी के शामिल कर दिए इसके अंदर इसको बॉयल आने देंगे ये देखें जब बॉईल आ जाएगा तो हम इसमें जो है वो राइस भिगोए हुए थे तकरीबन आधा घंटा पहले मैंने उनको शामिल कर देंगे राइस शामिल करने के बाद अच्छे से राइस को हम जो है वो शामिल करेंगे ज़ाया नहीं करना तो इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताया करें कोशिश करती हूँ कि इजी रेसिपी आपके लिए ले कर आऊँ ऐसी रेसिपी लेकर आऊँ जो आप बना सकें आपके किचन में सामान मौजूद हो तो कोई ऐसी मुश्किल नहीं होती कोई ऐसी टिप वगैरह जो मुझे मालूम होती है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जितना मेरा नॉलेज होता है उस हिसाब से ये देखिए इसको हमने पानी ड्राई होने तक हमने पकाना है इसको जब पानी खुश्क हो जाएगा इसका तो फिर हम इसको दम लगा देंगे अभी इसका इसमें पानी है कुछ तो इसका पानी खुश कर लेंगे आलू तकरीबन जो है वो हो चुके हैं गल चुके हैं है हमारे तो क्योंकि जो हमने उसकी बुनाई काफ़ी अच्छे से की थी तो उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगा आलू हो गए थे जल्दी हमारे गल गए थे इसके बाद मैंने इसको तकरीबन तकरीबन पंद्रह मिनट दम दिया ये देखें मज़ेदार किस्म के जो है हमारा पुलाव बन के तैयार हो चुका है वाइट आलू पुलाव स्पेशल गर्मियों में दोपहर की में बहुत अच्छा लगता है ये साथ में रायता सैलड के साथ आप इसको सर्व करें इंजॉय करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी आज की आपको लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और Thank you so much Shallafis